ये हमारा 22 मॉडल है। इस माल लेके आए हैं मालदा से लेके आए हैं हमारे भाई दिनुल सेठ आए हैं। अब हम इसे माल निकाल के दिखाएंगे। इसमें दड़ा भी है, बहुत किस्म के माल हैं। इसे यूँ डालना है, इसे सीधे करने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल अलग अलग, हाथ लगाने की भी जरूरत नहीं है। ये देखो बिल्कुल अलग माल निकाल दिया। ये निकल गई आपके वायरिंग। ये देखिए, ये देखिए